तुम्हारी होती है, ये मेरी है और ये बैंक भी मेरा है। सर 50 लाख ही है ना सर? हाँ 50 लाख। देखो तुमको कैसे पता चला कि इसमें 50 लाख है? बाबू क्या खा रहे बाबू? एग्जैक्टली बता सकता हूँ कि कितनी है। ये कला मैंने अपने गुरुजी से सीखी, मिस्टर बीडी से। मिशन सिंह मेरी नहीं सर। बाली ब्रह्मन। नो सर। भाईचंद भूटिया। नो सर, जिन्होंने किताब लिखी है मिस्टर बलिदान भारद्वाज। ये किताब मैंने कब लिखी? हाँ ये देखो भारद्वाज का पहले जो बलिदान हुआ है। बाबू ये होती है जीनी स्टेशन और याद भी नहीं है सर। हम जैसे न्यू कमर्स के लिए ये किताब मिसाइल हो और आप एक मिसाल हो सर। इस शहर में आप बनने आया हूँ सर। बस आपके साथ काम सीखना चाहता हूँ। मुझे पैसे भी दीजिए। तुम्हारा काम हो गया। अमित तुम्हारा काम हो गया। थैंक यू सर। दो ब्रांड है खाली, एक अमर चौधरी, एक खूबसूरत चौधरी। अरे सर ये तो माफिया के बाप है। एक नेता तो दूसरा सांप है। अगर दोनों मिल जाए तो कितना शाप है। लेकिन दोनों अंगूठा छाप है। ये खालिद चौधरी जैसे लोग साल में कितने मरतबा टैक्स भरते हो? मैं उससे साल में बाबू क्या कर रही है बाबू? सोना क्या कर रही है? अरे नकिया सोना क्या कर रही है? बाबू ये सोना सोना